हेलो गाइस, A to Z इंस्टीट्यूट विकास लखनऊ में आपका स्वागत है। आज स्टूडेंट को बता रहे हैं स्प्लिट एसी नॉन इन्वर्टर वायरिंग इंडोर से आउटडोर के बारे में कि इसकी वायरिंग किस तरीके से की जाती है। तो पहले बताते हैं कि इसमें पार्ट्स क्या क्या होते हैं। पहले तो होती है मेन पीसीबी। मेन पीसीबी में रिले, न्यूट्रल का, स्विंग मोटर और ब्लोवर मोटर, ये दो चीज़ें हैं। स्विंग मोटर विंडो एसी जो पढ़ा रहे थे उसमें स्विंग मोटर चल रहा था 220 वोल्ट एसी से, लेकिन इसमें क्या है, इसमें चल रहा है 12 वोल्ट डीसी से। ये चीज़ हमेशा याद रखना, इसमें जैक होता है, जैक पे 12 वोल्ट डीसी इसकी सप्लाई आती है। अब ये आ गया ब्लोवर मोटर। इसमें लगती है दो तरीके की, एक लगती है पीजी और एक लगती है बीएलडीसी। अब पीजी और बीएलडीसी को पहचानेंगे कैसे वो बताते हैं। पीजी में दो जैक रहते हैं 3-3 वायर के, एक जैक बड़ा रहेगा एक जैक छोटा रहेगा, 6 वायर का रहेगा पीजी मोटर। और बीएलडीसी में एक ही जैक रहेगा 5 वायर का।